सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबा। हेलो दोस्तों, आपका इस्तकबाल करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल हुमा की रसोई में। दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं ओरियो केक। देखिए, देखने में कितना ही अच्छा मालूम होता है और बहुत ही सॉफ्ट केक है और बहुत ही कम ख़र्च में बहुत अच्छा केक घर पर तैयार हो जाता है। तो देखिए, आप हमारी पूरी वीडियो देखें और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अपने कमेंट्स हमें ज़रूर भेजें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं ओरियो केक, जिसके लिए हमने लिया है 2 पैकेट ओरियो बिस्किट। ये 30 रुपीज़ वाला ओरियो का बिस्किट है और हमें चाहिए 1 कप दूध, ये रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए, और 5 टीस्पून पिसी हुई शक्कर और आधा चम्मच बेकिंग सोडा। देखिए, हमने बिस्किट को एक प्लेट में निकाल लिया है और अब हम इसे इस तरीके से खोलेंगे और फिर इसकी क्रीम को एक नाइफ़ की मदद से ऐसे रख देंगे और ये अपने बिस्किट को तोड़ते हुए इसमें डाल देंगे। हम इसी तरीक़े से अपने सारे बिस्किट्स की क्रीम को अलग कर लेंगे और क्रीम को हम अच्छी तरीक़े से अभी रख लेंगे, क्योंकि हमें केक बनाते वक्त इस क्रीम को इस्तेमाल करना है। अगर बिस्किट से क्रीम अलग करते वक्त क्रीम टूट जाए, देखिए इस तरीक़े से, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप आसानी से इसको रख लें। देखिए, हमने सभी बिस्किटों को क्रीम से अलग कर दिया है और अब हम इसको अच्छी तरीक़े से पीस देंगे और एक अच्छा पाउडर बना लेंगे। देखिए, एक अच्छा पाउडर बनकर तैयार हो गया। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। देखिए, बहुत अच्छा सा पाउडर तैयार हो गया है और इसको अच्छी तरीक़े से हम चला करके देख लेंगे कि इसमें कोई थोड़ा सा बिस्किट हो, वो कोई बाकी तो नहीं रह गया है, तो कहीं पर भी नहीं है। तो अब हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा। अब हम इसमें डालेंगे शक्कर और इसको अच्छी तरीक़े से मिला लें ताकि ये सभी तरफ से अच्छी तरीक़े से मिल जाए। अब उसके बाद थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए हमें इसका एक अच्छा सा बैटर बनाना है। देखिए, हमने 1 कप दूध डाला, लेकिन थोड़ा सा हमारा बैटर अभी जो है वो ठीक है, तो हम थोड़ा सा दूध इसमें और ऐड करेंगे। अच्छी तरीक़े से मिला लें, थोड़ा सा दूध अभी और जाएगा। देखिए, अब ये हमारा बैटर तैयार है और इसको हमें इतना पतला रखना है। देखिए, हमने एक भगोने में नमक को बिछा दिया है और उसमें एक स्टैंड रख दिया है और अब इसको हमें हाई फ्लेम पर थोड़ी देर प्री हीट कर लेना है। ये देखिए, हमने एक बर्तन लिया है, ये हल्की सी एल्युमिनियम का बर्तन है और इसको हमने बटर से अच्छी तरीक़े से ग्रीस कर लिया है। देख लीजिए, आप चाहें तो थोड़ा सा मैदा भी डस्ट कर सकते हैं। और अब हम इसमें अपना आधा बैटर डाल देंगे। हम आधा बैटर डालेंगे और इसको थोड़ा सा इस तरीक़े से हिला दें भगोने को, और फिर उसके बाद हम अपने प्री हीट जो भगोना है उसके अंदर रख देंगे। देखिए, इसमें भाप अच्छी तरीक़े से आ चुकी है और हम इसको बहुत ही ख्याल से रख देंगे और इसको ढक देंगे। हम हाई फ्लेम पर 5 मिनट के लिए पकाएंगे। देखिए, ये 5 मिनट के बाद थोड़ा सा इस तरीक़े से हार्ड होने लगा है। अब हम
क्रीम को रखते जाएंगे, फ्लेम को लो कर देंगे और अब हमें इसके ऊपर से अपनी जो बचा हुआ पेस्ट है उसे डाल देना है और इसको बराबर करना है। और फिर अब इसको हम ढक करके पकाएंगे। देखिए तकरीबन 10 मिनट हो चुके हैं और हमें अब अपने केक को चेक करना है। ये देखिए इस तरीक़े से हम एक टूथपिक को डालेंगे अंदर और निकालेंगे तो देखिए बिल्कुल टूथपिक एकदम साफ़ है, उसमें कुछ भी लगा हुआ नहीं है। तो इसका मकसद हमारा केक पक चुका है और अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। अब हम इसको इस तरीक़े से थोड़ा सा चाकू से घुमाएंगे और फिर उसके बाद में एक प्लेट को इस तरीक़े से रखकर इसको पलट लेंगे। तो देखिए कितनी आसानी से हमारा केक निकल आया है और बहुत ही अच्छी तरीक़े से बेक हुआ है। अब हम इसको गार्निश करेंगे चॉकलेट सिरप से। और ये जो है ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो चॉकलेट सिरप डालें और चाहें तो ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं। देखिए अच्छी तरीक़े से हमने चॉकलेट सिरप को डाल दिया है और अब हम इसको काट कर के देखेंगे। तो देखिए बहुत सॉफ्ट है और इसी के साथ तैयार है हमारा ओरियो केक।